हेलो एवरीवन। और आज है कश्मीर का डे 4 और हम लोग निकले हैं दूध पथरी के लिए। श्रीनगर से दूध पथरी का डिस्टेंस 50 टू 55 किलोमीटर है, जो कि आपको 1 से 1.5 घंटा लगता है पहुंचने में। और हम लोग बस पहुंच गए हैं और वहां पे पहुंचते ही हम लोगों को मिला बहुत सारा बंदर। और इसे देखकर बच्चे हम लोग भी बहुत एक्साइटेड और बहुत खुश हो गए थे। और ये है वहाँ का कुछ सिनेरियो जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल था, बहुत अच्छा लग रहा था, बिल्कुल टोटली डिफरेंट एक्सपीरियंस था। और यहाँ पे हम लोगों के कहने पर स्टॉल वाले भैया ने खाना देकर एक बंदर को बुलाया, और जिसे देखकर बच्चे लोग बहुत खुश हो रहे थे। और यहाँ से दूध पथरी का मेन स्पॉट जाने के लिए लेनी पड़ती है एटीवी बाइक। हम लोगों ने सारे सिंगल बाइक लिए थे, हर एक बाइक में सिंगल लोग बैठे थे। और ये काफ़ी एक्सपेंसिव है बट वर्थ है, बिकॉज़ यहाँ का रोड इतना स्मूथ है और ये एटीवी बाइक का एक्सपीरियंस इतना लाजवाब था कि क्या ही बताए। अगर नेक्स्ट टाइम हम लोग दूध पथरी विज़िट करते भी है तो जस्ट बिकॉज ऑफ दिस बाइक्स एंड स्मूथ रोड्स, वाकई यहाँ पे पैसा जो था वर्थ हुआ हम लोगों का, और हम लोगों को बहुत पसंद आया। और हम लोग पहुंच गए हैं दूध पथरी का मेन स्पॉट, जिसके वजह से ये जगह को दूध पथरी कहा जाता है। जस्ट बिकॉज यहाँ पे जो पानी फ्लो होती है, लोगों का ऐसा कहना है कि वो दूध के जैसा दिखती है। और यहाँ पे बहुत सारे पत्थर है, बट ऑनेस्टली स्पीकिंग मुझे तो इस तरह का कुछ लगा नहीं कि पानी दूध के जैसा दिख रहा है। हाँ, पत्थर बहुत था वहाँ पे, बट दूध हम लोगों को कहीं भी नहीं दिखा। और यहाँ पे मेरे हस्बैंड हुक्का बनाने में बिज़ी है, और जैसे उन्होंने हुक्का बनाया, वहाँ के सारे लोकल्स ने उन्हें आके घेर लिया, जैसे कि मानो उन लोगों ने कुछ अजूबा चीज़ देख लिया है। और हम लोग फिर वहाँ से जल्दी निकल गए, बिकॉज़ वहाँ पे ऐसा कुछ खास हम लोगों को लगा नहीं जिसके लिए हम लोगों को रुकना चाहिए। और वेदर भी थोड़ा गर्म ही था, तो हम लोग वापस वहाँ पे पहुँचे एटीवी बाइक स्टैंड के पास। और यहाँ पे बहुत सारे खाने के स्टॉल्स लगे हुए रहते, और यहाँ का फेमस खाना है मक्की दी रोटी सरसों दा साग, जो हम लोगों ने ट्राई किया तो मुझे तो अच्छा नहीं लगा, तो आई ऑप्टेड फॉर मैगी। और फिर यहाँ पे बहुत सारे कौवे हम लोगों को दिखे जो काफ़ी काले काले थे कंपेयर टू आर कोलकाता क्रो। यहाँ पे बहुत ही अजब तरह के लग रहे थे ये लोग, बिल्कुल डार्क ब्लैक। तो मेरे बच्चे लोग उन लोगों को खाना दे रहे थे। और ये है नारियल कुलचा एंड नारियल बिस्किट, जो कि बहुत ज़्यादा यमी था। इतना यमी था कि हम लोगों ने पूरा स्टॉल खाली कर दिया अपने सारे रिलेटिव्स के लिए, उनकी दुकान से सारा बिस्किट्स ले लिया। और ये है कुछ ग्लिम्स वहाँ के स्टॉल्स के। और दूध पथरी के इस व्यू के साथ करते हैं इस वीडियो का एंड। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन, बाय बाय।